दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इलेक्ट्रिक पॉइंट में। और दोस्तों आज आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा कि डिजिटल क्लॉक को किस तरीके से ठीक किया है। तो दोस्तों जो आप अपनी स्क्रीन पर डिजिटल क्लॉक देख रहे हैं उसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि जब हम उसकी वायर को हिला रहे हैं तो वह चल रही है और फिर बंद हो रही है और वायर को हिलाने से वह ऑन ऑफ हो रही है। तो आज हम इसी प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो में आज आपको यह भी सिखाऊंगा कि अगर इसके अलावा आपके डिजिटल वॉच में ये जो प्रॉब्लम मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके अलावा कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसको किस तरीके से दूर करेंगे वो भी मैं आज आपको सिखाऊंगा इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप इसको ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों अगर हमारी लाइट चली जाती है तो जो हमारा जो करंट टाइम हो रहा है तो वह इस सेल के थ्रू इस हमारी मेमोरी आईसी में सेव हो जाता है, जिससे उसको पता रहता है कि इसका एक्चुअल टाइम क्या हो रहा है और लाइट आने के बाद हमारा टाइम वहीं से चलना स्टार्ट होता है। और आपकी इस क्लॉक में यह फंक्शनैलिटी खराब हो रही है कि लाइट भागने पर उसका टाइम चेंज होता है, तो आपको यह सेल चेंज करना है, तब आपका यह प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और देखिए दोस्तों यह इसके अंदर यह इसकी मेमोरी आईसी लगी हुई है जिसको आप रिप्लेस नहीं कर पाएंगे। और देखिए दोस्तों इसके अंदर जब अपनी वायर को हिला रहे हैं तो हमारी वॉच कभी ऑन हो रही है कभी ऑफ हो रही है। तो इस प्रॉब्लम को सही करने के लिए हम दोस्तों अपने सोल्डर से एक बार और इन कनेक्शंस को स्ट्रॉन्ग कर देते हैं ताकि इसके अंदर कोई लूजिंग ना रहे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी प्लीज वीडियो को कर दीजिए शेयर और लाइक। और अगर आपको ये वीडियो पसंद ना आई तो बिल्कुल भी झिझकिए मत और इस वीडियो को कर दीजिए डिसलाइक, क्योंकि इससे पता चलेगा कि हमारी वीडियो क्वालिटी क्या है और अब हमको अपनी वीडियोस में कितना और ज़्यादा इंप्रूवमेंट करना है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट यही है कि हमारी वीडियो को लाइक और डिसलाइक करते हुए बिल्कुल भी झिझकिए मत। और दोस्तों अगर आपको चैनल पसंद आया और इस तरह कमाल की वीडियो आप अपने ईमेल पर अपने मैसेज पर रिसीव करना चाहते हैं डेली, तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम।